हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रिकल हब में। तो दोस्तों देख सकते हैं जो मेरा ये पार्ट 2 है वीडियो का। मैंने इससे पहले एक पार्ट 1 अपलोड किया हुआ है। उस पर मेरा ये था कि मैंने उसमें ये बता रखा था कि हमारी जो भी एलईडी टीवी हो, एलसीडी टीवी हो या कोई सा भी हमारे पास टीवी हो, या जो कम वाट में हमारा कोई भी म्यूजिक सिस्टम हो, उस पर हम इस बोर्ड को इंस्टॉल किस तरीके से कर सकते हैं, या आप एलसीडी एलईडी को ही ले लें, उसमें किस तरीके से कर सकते हैं। तो मैंने बताया था एक सिंपल ही तरीका कि ये हमारी जैसे साउंड आईसी हो गई और ये हमारा मॉड्यूल हो गया। यहाँ पे देख सकते हैं स्पीकर का है, जो ये आपका लेफ़्ट राइट हो गया, ये राइट हो गया, ये है जो आपका वो लेफ़्ट हो गया, लेफ़्ट राइट चैनल हो गया दोनों। और यहाँ पे को आप देख सकते हैं कि पावर के लिए हो गया 5 वोल्ट और ग्राउंड, और ये हमारा इनपुट सिग्नल है जो लेफ़्ट और राइट, और ये ग्राउंड। हमने इधर से हमारे लेफ़्ट राइट और ग्राउंड जो सिग्नल होंगे वो इस कार्ड से आएंगे मेन बोर्ड से। तो उसके बाद क्या करेगा, हमारा ये टीवी में साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ये बताया था। लेकिन ये प्रॉब्लम वही लोग सॉल्व करेंगे जैसे जो एकदम फ्रेश हैं, जिनको कुछ पता ही नहीं है, लेकिन एलसीडी में हाथ डाल दिया है लेकिन अब बन नहीं रही है, तो क्या करें। तो आप जैसे धीरे धीरे जब ये चीज़ सीखेंगे, क्योंकि मैं ये नहीं कहता कि ये मत करना, ये करो, क्योंकि जब धीरे धीरे आदमी ही सीखता है, पहले इसको ट्राई मारेगा तो इससे कुछ और उसकी नॉलेज बढ़ेगी, तो वो आगे भी कुछ करेगा। तो एक भाई ने ये देख सकते हैं, उनने कमेंट भी कर रखा है कि इसमें HDMI में साउंड नहीं आएगी। तो वो बात सही है, क्योंकि मैंने तो ये बोला था कि ये पार्ट 1 है, इसमें केवल इस तरीके से ही आप जो एकदम फ्रेश हैं उन लोगों के लिए इतना तो कर ही सकते हैं, वो उस तरीके से वीडियो बनाई थी। तो मैं बताना चाहूँगा कि वीडियो को पूरा देखें। मेरे चैनल में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो दोस्तों ये पार्ट 2 है, तो इसमें मैं बताऊंगा कि हमारा जो टोटली अब फंक्शन कैसे करेगी। इसी कार्ड को हम अब पूरे एकदम जिस तरीके से लगता है उस तरीके से हम इसको इसमें ऐड करेंगे। हाँ, अगर बात अलग है कि ये आईसी जो साउंड आईसी है आपकी, अगर ये आपकी अवेलेबल है आपके मार्केट में, तो आप इसको ही उतार के इसको ही लगाएंगे, जाहिर सी बात है। अब ये चीज़ बताने की ज़रूरत नहीं है, आप सेट हैं, परफेक्ट हैं, आईसी भी अवेलेबल है, तो आप क्यों ये सब चीज़ें लगाएंगे इसको, तब तो आप ना ही लगाएं, क्योंकि आप आईसी बदलेंगे और सिंपल सा काम है कि हो जाएगा। और दूसरी प्रॉब्लम यह है कि आईसी अवेलेबल नहीं हो पा रही है, या कोई भी प्रॉब्लम है कि हमने ये लगाना ही लगाना है, तो उस केस में हम क्या करेंगे, बहुत ही अच्छा तरीका है। जैसे मैंने यहाँ पर आईसी भी ले रखी है, आपको एग्जांपल के लिए एक बोर्ड भी ले रखा है और ये मॉड्यूल भी ले रखा है। ये हमारा सैमसंग टीवी का बोर्ड है, ये हमारी आईसी है, और ये हमारा एक मॉड्यूल है। तो हम अब किस तरीके से कनेक्ट करेंगे आप देख सकते हैं। सिंपल चीज़ है, इसमें देखने वाली चीज़ है, आप चेक कर सकते हैं कि जो ये आईसी है हमारी, यहाँ पे ये देख सकते हैं, वैसे ही इस आईसी का आपको डाटा शीट निकालना होगा। तो इस आईसी का आप क्या निकालेंगे, डाटा शीट निकालेंगे। इस पर जैसे मैंने इसका अब आईसी का नंबर मुझे दिख नहीं रहा है, तो मैंने क्या करा है, एक नॉर्मली आईसी ले लिया। किस तरीके से हम फाइंड आउट करेंगे, तो जैसे आप देख सकते हैं ये आउटपुट 2, ये यहाँ से शुरुआत करते हैं हम। 1 और 2 नंबर की पिन, ये देख सकते हैं 1 और 2 नंबर की पिन क्या लिखा है, आउटपुट माइनस और आउटपुट प्लस, यानी यहाँ से हम साउंड जोड़ेंगे, स्पीकर जोड़ेंगे आउटपुट का। और ये देख सकते हैं ये VCC है, तो यहाँ पे सिग्नल वो VCC देंगे, यानी वोल्टेज देंगे, जो भी इसकी रिक्वायर वोल्ट होगी, 22, 18, 24, जो भी इसकी रिक्वायर होगी। जैसे इस वाले की रिक्वायर है 5 वोल्ट। उसके बाद इन सिग्नल देख सकते हैं, ये NC के नीचे पिन नंबर 4, इसका क्या है, इनपुट है, जो हमारा एक लेफ्ट होता है एक राइट होता है, वही इन सिग्नल है। तो हम क्या करेंगे, अब इसमें सपोज करो कि ये आईसी की जगह ये आईसी है, तो हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से रिमूव कर देंगे, और जहाँ पे इसकी पिन नंबर 4 लगी होगी, इस आईसी की पिन नंबर 4 लगी होगी, वो सिग्नल इन था, तो यहाँ से हम उठाएंगे, यहाँ से ये इन सिग्नल 4 नंबर की पिन, जैसे मैं यहाँ से बताता हूँ, ये 4 नंबर की पिन हमने सिग्नल इन यहाँ जोड़ दिया, क्योंकि बोर्ड में क्या होगा, हमारा जो भी इधर से सिग्नल आएगा वो सिग्नल क्या होगा, इस पे ही लैग पे ही आएगा इसकी,
4 नंबर की पिन पर सिग्नल 1 पर, तभी तो साउंड आईसी वर्क करेगी। और ऊपर देख सकते हैं 12 नंबर की पिन भी देख सकते हैं, सिग्नल 2 है। तो हम इसको भी उठाएंगे 12 नंबर को भी और यहाँ पर जोड़ देंगे ये इस तरीके से। यानी हमने सिग्नल 1 भी जोड़ दिया और सिग्नल 2 को भी जोड़ दिया ये। और यहाँ से ग्राउंड तो आप कहीं से भी ले सकते हैं, ऐसे करके ग्राउंड ले लें इस आईसी की यहाँ पे ये डाटा शीट निकाल के। और उसके बाद यहाँ पर आप 5 वोल्ट इसकी रिक्वायर हो तो वो दे सकते हैं, और इन पर आप स्पीकर को कनेक्ट कर सकते हैं लेफ़्ट और राइट चैनल के लिए। ये लेफ़्ट हो गया, राइट हो गया। अब क्या होगा इसमें देख सकते हैं आप, हमारे ये वाले पोर्ट भी चलेंगे, HDMI भी चलेगा, USB भी चलेगा, या जो भी इसमें इन सिग्नल होंगे वो सब क्या करेंगे इसमें वर्क करेंगे। जैसे देख सकते हैं 2 HDMI है, USB से अब पेन ड्राइव से कुछ चलाएंगे उसमें भी साउंड आएगी, और आप ये लीडो से चलाएंगे इसमें भी साउंड आएगा, केबल से चलाएंगे जो एंटीने वाला आता है पहले उसमें भी साउंड आएगा, यानी सब में आएगा। क्योंकि जो भी इन सिग्नल होता है इसको सब ये कहाँ आते हैं, मेन उसमें आकर के ये हमें क्या करता है, जो साउंड आईसी है वो सिग्नल वहाँ से यहाँ आता है। अगर आपको दूसरी चीज़ एक चीज़ और बता दूँ, यहाँ पर सिग्नल नहीं मिल रहा, मतलब यहाँ पे इसकी पिन का पता नहीं चल रहा, जैसे आईसी जल गई है, तो आप मेन आईसी की भी डाटा शीट निकाल सकते हैं। तो जो भी हमारा साउंड आईसी को आउट होगा या साउंड आईसी पे इन होगा, वो आप यहाँ से उस पिन को ट्रेस कर सकते हैं और उस पर आप क्या कर सकते हैं, कनेक्शन कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ से ही क्या निकलेगा, सब जगह का जो भी हमारा इन सिग्नल होगा, देख सकते हैं HDMI के ट्रैक दिख रहे हैं, डायरेक्ट इसी में जाते हैं। ये USB के ट्रैक इसी में जाएंगे, इसके जो भी होंगे सब क्या करेंगे इसी आईसी में, तभी इसे क्या बोलते हैं, मेन आईसी कहते हैं। या आप इसकी डाटा शीट निकाल के आप फाइंड आउट कर सकते हैं तो इसकी कर लें, या आप ये साउंड आईसी से कर सकते हैं तो साउंड आईसी कर लें। मतलब इसको आप जोड़ देंगे तो आपका क्या हो जाएगा, 100% क्या है ये सोल्यूशन है। और आपको कुछ समझ में नहीं आता तो मैंने जो पार्ट 1 बना रखा है इसका, पार्ट 1 बहुत ही ईजी तरीका है, बहुत ही सिंपल तरीका है। हाँ उसमें यह है कि इससे अगर आदमी चलाता है टीवी, क्योंकि अगर HDMI पोर्टों से कनेक्ट कराया तो हाँ सही बात है कि उसमें साउंड नहीं आएगा, क्योंकि इनपुट सिग्नल वो क्या करेगा यहीं से लेगा, ना कि वहाँ से लेगा। तो आप सिंपली 2 हैं चांस कि आप इसका डाटा शीट या इसका डाटा शीट लेकर के उस पर जो भी इन है उसको आप कनेक्ट कर सकते हैं, और अपनी जो भी LED LCD टीवी है उसकी साउंड की प्रॉब्लम 100% सॉल्व कर सकते हैं। इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी कहीं से लेकर के, ये आपका 100% सोल्यूशन हो गया। तो दोस्तों वीडियो इतनी ही आज के लिए। अगर चैनल में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, और वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर देना, जिससे होगा क्या कि मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहूँगा। पार्ट 2 लाने में मुझे थोड़ा टाइम लग गया, लेकिन मैं ऐसी ही वीडियो आपके लिए डालते रहूँगा, इसलिए मेरे चैनल में बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों मिलते हैं किसी अगली वीडियो में।